सियावर रामचंद्र की जय। आज के इस कथा में अंगद जी का लंका जाना और रावण की सभा में अंगद रावण संवाद यही सुनाने वाली हूँ। राधे राधे। रे कपि पोत बोल संभारी, मूढ़न जाने मोहि सुरारी। कहु निज नाम जनक कर भाई, केहि नाते मानिए मिताई। रावण ने कहा, अरे बंदर के बच्चे संभाल कर बोल, मूर्ख मुझ देवताओं के शत्रु को तूने जाना नहीं। अरे भाई, अपना और अपने बाप का नाम तो बता, किस नाते से मित्रता मानता है। अंगद नाम बाली कर बेटा, तासो कबहु भई ही भेटा। अंगद बचन सुनत सकुचाना, रहा बाली बानर मैं जाना। अंगद ने कहा, मेरा नाम अंगद है, मैं बाली का पुत्र हूँ, उनसे कभी तुम्हारी भेंट हुई थी। अंगद का वचन सुनते ही रावण कुछ सकुचा गया और बोला, हाँ मैं जान गया, मुझे याद आ गया, बाली नाम का एक बंदर था। अंगद तहि बाली कर बालक, उपजेहु वंशा नल कुल घालक। गर्वन गयहु व्यर्थ तुम जायहु, निज मुख तापस दूत कहायहु। अरे अंगद, तू ही बाली का लड़का है। अरे कुलनाशक, तू तो अपने कुल रूपी बास के लिए अग्नि रूप ही पैदा हुआ, गर्भ में ही क्यों न नष्ट हो गया। तू व्यर्थ ही पैदा हुआ, जो अपने ही मुंह से तपस्वियों का दूत कहलाया। अब कहूँ कुशल बाली कहाई, बिहसी बचन तब अंगद कहाई। दिन 10 गए बाली पही जाई, बूझे कुशल सखाउर लाई। अब बाली की कुशल तो बता, वह आजकल कहाँ है। तब अंगद ने हंसकर कहा, 10 कुछ दिने बीतने पर स्वयं ही बाली के पास जाकर अपने मित्र को हृदय से लगाकर उसी से कुशल पूछ लेना। राम विरोध कुशल जैसे होई, सो सब तो ही सुनाई ही सोई। 67 भेद हो ही मनता के, श्री रघुवीर हृदय नहीं जाके। श्री राम जी से विरोध करने पर जैसी कुशल होती है, वह सब तुमको वे सुनावेंगे। हे मूर्ख सुन, भेद उसी के मन में पड़ सकता है, भेद नीति उसी पर अपना प्रभाव डाल सकती है जिसके हृदय में श्री रघुवीर न हो। हम कुल घालक सत्य तुम, कुल पालक 10 शीश। अंधौ बधिर नास कहीं, नयन कान तब 20। सियावर रामचंद्र की जय। सच है, मैं तो कुल का नाश करने वाला हूँ, और हे रावण, तुम कुल के रक्षक हो। अंधे बहरे भी ऐसी बात नहीं कहते, तुम्हारे तो 20 नेत्र और 20 कान हैं। शिव बिरंचि सुर मुनि समुदाय, चाहत जासु चरण सेवकाई। तास दूत होई हम कुल बोरा, ऐसी मति उर विहरन तोरा। शिव ब्रह्मा आदि देवता और मुनियों के समुदाय जिनके चरणों की सेवा करना चाहते हैं, उनका दूत होकर मैंने कुल को डुबा दिया। अरे ऐसी बुद्धि होने पर भी तुम्हारा हृदय फट नहीं जाता। सुनी कठोर बानी कपिकेरी, कहत दसानन नयन तरेरी। खल तब कठिन बचन सब सहूँ, नीति धर्म मैं जानत हूँ। बानर अंगद की कठोर बाणी सुनकर रावण आंखें तरेर कर तिरछी करके बोला, अरे दुष्ट, तेरे सब कठोर वचन इसलिए सह रहा हूँ कि मैं नीति और धर्म को जानता हूँ, उन्हीं की रक्षा कर रहा हूँ। कह कपि धर्मशीलता तोरी, हमहु सुनी कृति तब प्रिय चोरी। तेहि नयन दूत रखवारी, बूढ़ी न मरहूँ धर्म व्रतधारी। अंगद ने कहा, तुम्हारी धर्मशीलता मैं भी सुनी है, वह यह है कि तुमने पराई स्त्री की चोरी की है, और दूत की रक्षा की बात तो अपनी आंखों से देख ली। ऐसे धर्म के व्रत को धारण पालन करने वाले तुम डूब कर मर नहीं जाते। कान नाक बिन भगिनी निहारी, क्षमा किन्हीं तुम धर्म विचारी। धर्मशीलता तब जग जागी, पावा दरसु हमहु बड़ भागी। नाक कान से रहित बहिन को देखकर तुमने धर्म विचार कर ही तो क्षमा कर दिया था। तुम्हारी धर्मशीलता जग जा
मैं भी बड़ा भाग्यवान हूँ जो मैं तुम्हारे दर्शन पाया। जनी जल पसी जड़ जंतु कपि सठ बिलो की मम बाहु लोकपाल बल विपुल शशि कृष्ण हेतु सब राहु। सियावर रामचंद्र की जय। रावण ने कहा, अरे जड़ जंतु बानर व्यर्थ बक बक न कर। अरे मूर्ख, मेरी भुजाएं तो देख, ये सब लोकपालों के विशाल बल रूपी चंद्रमा को गसने के लिए राहु हैं। पुनि नभ सर मम कर निकर कमल निपर करिवास शोभत भयहु मरालेव शंभु सहित कैलाश। सियावर रामचंद्र की जय। फिर तूने सुना ही होगा कि आकाश रूपी तालाब में मेरी भुजाओं रूपी कमलों पर बसकर शिव जी सहित कैलाश हंस के समान शोभा को प्राप्त हुआ था। तुम्हारे कटक माज सुनु अंगद मोसन वीर ही कवन जोधावद तब प्रभु नारी विरह बलहीना अनुजदास दुख दुखी मलीना। अरे अंगद सुन, तेरी सेना में बता ऐसा कौन योद्धा है जो मुझसे भिड़ सकेगा। तेरा मालिक तो स्त्री के वियोग में बलहीन हो रहा है और उसका छोटा भाई उसी के दुख से दुखी और उदास है। तुम सुग्रीव कुल द्रुमदो अनुज हमार भीरु अति सो जामवंत मंत्री अति बूढ़ा सो की होई अब समरारूढ़ा। तुम और सुग्रीव दोनों नदी के तट के वृक्ष हो। रहा मेरा छोटा भाई विभीषण, सो वह भी बड़ा डरपोक है। मंत्री जामवान बहुत बूढ़ा है, वह अब लड़ाई में क्या चढ़ उदत हो सकता है। शिल्पी कर्म जानहि नल नीला है कपि एक महाबलशीला आवा प्रथम नगर जहि जारा सुनत बचन कह बाली कुमारा। नल नील तो शिल्प कर्म जानते हैं, वे लड़ना क्यों नहीं क्या जाने। हाँ, एक बानर जरूर महान बलवान है जो पहले आया था और जिसने लंका जलाई थी। यह वचन सुनते ही बाली पुत्र अंगद ने कहा, सत्य वचन कहु निशिचर नाहा साचिव की से किन्न पुरदाहा रावण नगर अल्प कपि नहीं सुनी अस वचन सत्य को कहीं। हे राक्षस राज, सच्ची बात कहो, क्या उस बानर ने सचमुच तुम्हारा नगर जला दिया। रावण जैसे जगद्विजयी योद्धा का नगर एक छोटे से बानर ने जला दिया। ऐसे वचन सुनकर उन्हें सत्य कौन कहेगा। जो अति सुबट सराहि रावण सो सुग्रीव किर लघु धामन चलई बहुत सो वीर न होई पठवा खबर लेन हम सोई। हे रावण, जिसको तुमने बहुत बड़ा योद्धा कहकर सराहा है वह तो सुग्रीव का एक छोटा सा दौड़कर चलने वाला हरकारा है। वह बहुत चलता है, वीर नहीं है। उसको तो हमने केवल खबर लेने के लिए भेजा था। सत्य नगर कपि जारे बिन प्रभु आय सुपाय फिर न गए सुग्रीव पहीते भय रहा लुकाय। क्या सचमुच ही उस बानर ने प्रभु की आज्ञा पाए बिना ही तुम्हारा नगर जला डाला। मालूम होता है इसी डर से वह लौटकर सुग्रीव के पास नहीं गया और कहीं छिप रहा। सत्य कहीं दस कंठ सब मोहिन सुनि कछुको कौन हमरे कटक अस तो सन लरत जो सो। सियावर रामचंद्र की। हे रावण, तुम सब सत्य ही कहते हो, मुझे सुनकर कुछ भी क्रोध नहीं है। सचमुच हमारी सेना में कोई भी ऐसा नहीं है जो तुमसे लड़ने में शोभा पाए। प्रीति विरोध समान सन करिय नीति असियाही जो मृग पतिपद मेढुकनी भल की कहीं कोताही। सियावर रामचंद्र की। प्रीति और बैर बराबरी वाले से ही करना चाहिए, नीति ऐसा ही है। सिंह यदि मेढक को मारे तो क्या उसे कोई भला कहेगा। यद्यपि लघुता राम कहूँ तो ही बधे बड़ दोष तदपि कठिन दस कंठ सुनु छत्र जाति कर रोष। यद्यपि तुम्हें मारने में श्री राम जी की लघुता है और बड़ा दोष भी है, तथापि हे रावण सुनो,
क्षत्रिय जाति का क्रोध बड़ा कठिन होता है। भक्त उक्ति धनु बचन सर हृदय दहे उरी पुकीस, प्रति उत्तर सड़ सिंह मन हूँ काढ़त भट दस शीस। वक्रोक्ति रूप धनुष से वचन रूपी बाण मारकर अंगद ने शत्रु का हृदय जला दिया। वीर रावण उन बाणों को मानो प्रत्युत्तर रूपी सड़सियों से निकाल रहा है। हंसी बोले उदस मौली तब कपि कर बड़ गुण एक, जो प्रतिपालयिता सुहित करहि उपाय अनेक। सियावर रामचंद्र की है। तब रावण हंसकर बोला, बंदर में एक बड़ा गुण है कि जो उसे पालता है उसका वह अनेकों उपायों से भला करने की चेष्टा करता है। धन्य कीस जो चीन निज प्रभु काजा, जहत नाचै परिहरि लाजा। नाची कूदी करी लोग रिहाई, पति हित करहि धर्म निपुनाई। बंदर को धन्य है जो अपने मालिक के लिए लाज छोड़कर जहाँ तहाँ नाचता है, नाच कूद कर लोगों को रिझाकर मालिक का हित करता है। यह उसके धर्म की निपुणता है। अंगद स्वामी भक्त तब जाति, प्रभु गुण कसन कहसी यही भांति। मैं गुण गाहक परम सुजाना, तब कटु रटनि करहु नहीं काना। हे अंगद, तेरी जाति स्वामी भक्त है, फिर भला तू अपने मालिक के गुण इस प्रकार कैसे न बखानेगा। मैं गुण ग्राहक, गुरु का आदर करने वाला और परम सुजान समझदार हूँ। इसी से तेरी जली कटी बक बक पर कान ध्यान नहीं देता। कह कपि तब गुण गाहक ताई, सत्य पवन सुत मोहि सुनाई। बन विधांसी सुत बदिपुर जारा, तद बिनते कछु कृते पकारा। अंगद ने कहा, तुम्हारी सच्ची गुण ग्राहकता तो मुझे हनुमान ने सुनाई थी। उसने अशोक वन को विध्वंस तहस नहस करके तुम्हारे पुत्र को मारकर नगर को जला दिया था। तो भी तुमने अपनी गुण ग्राहकता के कारण यही समझा कि उसने तुम्हारा कुछ भी अपकार नहीं किया। सोई बिचारी तब प्रकृति सुहाई, दस कंदर में किन्नी डिठाई। देखे आई जो कछु कभी भाषा, तुम्हारे लाजन रोशन माखा। तुम्हारा वही सुंदर स्वभाव विचार कर हे दशग्रीव, मैंने कुछ धृष्टता की है। हनुमान ने जो कुछ कहा था उसी आकर मैंने प्रत्यक्ष देख लिया कि तुम्हें न लज्जा है, न क्रोध है और न चिढ़ है। जो असी मति पितु खाए कीसा, कहे अस बचन हसा दस सीसा। पितहि खाई खाते पुनितो ही, अब ही समुझी परा कछु मोही। रावण बोला, अरे बानर, जब तेरी ऐसी बुद्धि है तभी तो तू बाप को खा गया। ऐसा वचन कहकर रावण हंसा। अंगद ने कहा, पिता को खाकर फिर तुमको भी खा डालता, परंतु अभी तुरंत कुछ और भी बात मेरी समझ में आ गई। बाल बिमल जस भाजन जानी, हतौन तो ही अधम अभिमानी। कहु रावण रावण जग केते, मैं निज श्रवण सुनु जेते। अरे नीच अभिमानी बाली के निर्मल यश का पात्र कारण जानकर तुम्हें मैं नहीं मारता। रावण, यह तो बता कि जगत में कितने रावण हैं। मैंने जितने रावण अपने कानों से सुन रखे हैं उन्हें सुन। बलि ही जितने एक गये पताला, राखे बादिश सुन है साला। खेल ही बालक मार ही जाई, दया लागी बलि दिन छुड़ाई। एक रावण तो बलि को जीतने पाताल में गया था, तब बच्चों ने उसे घुड़साल में बांध रखा। बालक खेलते थे और जाकर उसे मारते थे। बलि को दया लगी तब उन्होंने उसे छुड़ा दिया। एक बहोरी सहस भुज देखा, धाई धराज में जंतु विशेषा। कौतुक लागी भवन ले आवा, सो पुलस्त्य पुनि जाई छोड़ावा। फिर एक रावण को सहस्त्रबाहु ने देखा और उसने दौड़कर उसको एक विशेष प्रकार के विचित्र जंतु की तरह समझकर पकड़ लिया। तमाशे के लिए वह उसे घर ले आया। तब पुलस्त्य मुनि ने जाकर उसे छुड़ाया।
एक कहत मोहि सकुचती रहा बालिकी काख, इन महु रावण तय कवन सत्य बदजी तजी माख। सियावर रामचंद्र की जय। एक रावण की बात कहने में तो मुझे बड़ा संकोच हो रहा है। वह बहुत दिनों तक बाली की काख में रहा था। इनमें से तुम कौन से रावण हो? खींचना छोड़कर सच सच बताओ। सुन सठ सोई रावण बल सीसा, हरिगिरि जान जासु भुज लीला लीला और जान उमापति जासु सुराई, पूजे उजय सिर सुमन चढ़ाई। रावण ने कहा, अरे मूर्ख सुन, मैं वही बलवान रावण हूँ जिसकी भुजाओं की लीला करामात कैलाश पर्वत जानता है, जिसकी सूरता उमापति महादेव जी जानते हैं, जिन्हें अपने सिर रूपी पुष्प चढ़ा चढ़ा कर मैंने पूजा था। सिर सरोज निज करनी उतारी, पूजे अमित त्रिपुरारी, भुज विक्रम जानहि दिक्पाला, सठ अजहूँ जिनके उरसाला। सिर रूपी कमलों को अपने हाथों से उतार उतार कर मैंने अगणित बार त्रिपुरारी शिव जी की पूजा की है। अरे मूर्ख, मेरी भुजाओं का पराक्रम दिक्पाल जानते हैं, जिनके हृदय में वह आज भी चुभ रहा है। जान ही दिग्गज उर कठिनाई, जब जब भीर जाई बरी आई, जिनके दसन कराल न फूटे, उर लागत मूल कई टूटे। दिग्गज दिशाओं के हाथी मेरी छाती की कठोरता को जानते हैं, जिनके भयानक दांत एक जब जब जाकर मैं उनसे जबरदस्ती भिड़ा, मेरी छाती में कभी नहीं फूटे, अपना चिन्ह भी नहीं बना सके, बल्कि मेरी छाती से लगते ही वे मूली की तरह टूट गए। जासु चलत डोलती मिधरनी, चढ़त मत गज जिमि लघु तरनी, सोई रावण जग विदित प्रतापी, सुनहि न श्रवण अलीक प्रलापी। जिसके चलते समय पृथ्वी इस प्रकार हिलती है जैसे मतवाले हाथी के चढ़ते समय छोटी नाव, मैं वही जगत प्रसिद्ध प्रतापी रावण हूँ। अरे झूठी बकवाद करने वाले, क्या तूने मुझको कानों से कभी नहीं सुना? तेहि रावण कह लघु कहसी, नर कर कर शिव खान, रे कपिवर वर खर्व खल, अब जाना तब ज्ञान। सियावर रामचंद्र की जय। उस महान प्रतापी और जगत प्रसिद्ध रावण को मुझे तू छोटा कहता है और मनुष्य की बड़ाई करता है। अरे दुष्ट असभ्य तुच्छ बंदर, अब मैंने तेरा ज्ञान जान लिया। सुनी अंगद सकोप कहबानी, बोलु सम्हारी अधमय अभिमानी, सहस बाहु भुज गहन अपारा, धन अनल समझासु कुठारा। रावण की ये वचन सुनकर अंगद क्रोध सहित वचन बोले, अरे नीच अभिमानी, संभाल कर सोच समझ कर बोल। जिनका फरसा सहस्त्रबाहु की भुजाओं रूपी अपार वन को जलाने के लिए अग्नि के समान था, जासु परसु सागर खर धारा, बूढ़े निपगनित बहुबारा, तासु गर्भ जिहि देखत भागा, सोनर क्यों दस सीसा भागा। जिनके फरसा रूपी समुद्र की तीव्र धारा में अनगिनत राजा अनेकों बार डूब गए, उन परशुराम जी का गर्भ जिन्हें देखते ही भाग गया। अरे अभागे, 10 शीश वे मनुष्य क्यों कर है? राम मनुज कर रे सठ बंगा, धनवी काम नदी पुनी गंगा, पशु सुर धेनु कल्प तरु रूखा, अन्न दानु अरु रस पीयूषा। क्या रे मूर्ख उद्दंड, श्री रामचंद्र जी मनुष्य हैं? कामदेव भी क्या धनुर्धारी हैं? और गंगा जी क्या नदी है? कामधेनु क्या पशु है? और कल्प वृक्ष क्या पेड़ है? अन्न भी क्या दान है? और अमृत क्या रस है? वैन ते अखग अहि सहसानन, चिंता मणि पुनि उपलद सानन, सुनी मति मंद लोक बैकुंठा, लाभ की रघुपति भगति अकुंठा। गरुड़ जी क्या पक्षी हैं? शेष जी क्या सर्प हैं? अरे रावण, चिंतामणि भी क्या पत्थर है? अरे मूर्ख सुन, बैकुंठ भी क्या लोक है? और श्री रघुनाथ जी अखंड भक्ति क्या और लाभो जैसा ही लाभ है? सेन सहित तब मान मथी, बन उजारी पुरजारी,
कसरे सठ हनुमान कपी गए जो तब सुत मारी सियावर रामचंद्र की जय। सेना समेत तेरा मान मत कर, अशोक वन को उजाड़ कर, नगर को जलाकर और तेरे पुत्र को मार कर जो लौट गए, तू उनका कुछ भी न बिगाड़ सका। क्या रे दुष्ट, वे हनुमान जी क्या वानर हैं? सुनु रावण परिहरि चतुराई, भजहिन कृपा सिंधु रघुराई। जो खल भय श्री राम कर द्रोही, ब्रह्मा रुद्र सकराखिन तोही। अरे रावण, चतुराई कपट छोड़कर सुन, कृपा के समुद्र श्री रघुनाथ जी का तू भजन क्यों नहीं करता? अरे दुष्ट, यदि तू श्री राम जी का बैरी हुआ तो तुझे ब्रह्मा और रुद्र भी नहीं बचा सकेंगे। मूढ़ वृथा जनि मार सिगाला, राम भय रस होई ढाला। तब सिर निकर कपिन के आगे, परिहै धरनि राम सर लागे। हे मूढ़, व्यर्थ गाल न मार, डिंग न हाँक। श्री राम जी से बैर करने पर तेरा ऐसा हाल होगा कि तेरे सिर समूह श्री राम जी के बाण लगते ही वानरों के आगे पृथ्वी पर पड़ेंगे। ते तब सिर कंदुक समनाना, खेली हैं भालू केश चौगाना। जब ही समर को पी रघुनायक, छुटी हैं यति कराल बहुसायक। और रीछ बानर तेरे उन गेंद के समान अनेकों सिर से चौगुना खेलेंगे। तब श्री रघुनाथ जी युद्ध में कोप करेंगे और उनके अत्यंत तीक्ष्ण बाण से बाण छूटेंगे। तब ही चलही अस गाल तुम्हारा, अस बिचारी भजु राम उदारा। सुनत बचन रावण पर जरा, जरत महानल जनु धृत पोरा। तब क्या तेरा ऐसा गाल चलेगा? ऐसा विचार कर, उदार कृपालु श्री राम जी को भज। अंगद के ये वचन सुनकर रावण बहुत अधिक जल उठा, मानो जलती हुई प्रचंड अग्नि में घी पड़ गई हो। कुंभकर्ण अस बंधु मम, सुत प्रसिद्ध सक्रारी। मोर पराक्रम नहीं सुनहि, जीते चराचर जारी। सियावर रामचंद्र की जय। वह बोला, अरे मूर्ख कुंभकर्ण, ऐसा मेरा भाई है, इंद्र का शत्रु सुप्रसिद्ध मेघनाद मेरा पुत्र है। और मेरा पराक्रम तो तूने सुना ही नहीं कि मैंने संपूर्ण जड़ चेतन जगत को जीत लिया है। सठ शाखा मृग जोरी सहाई, बाधा सिंधु यही प्रभुताई। नागई खग अनेक बारी, सासुर न होइते सुन सब कीसा। रे दुष्ट बानरों की सहायता जोड़कर राम ने समुद्र बांध लिया, बस यही उसकी प्रभुता है। समुद्र को तो अनेकों पक्षी भी लांग सकते हैं, पर इसी से वे शूरवीर नहीं हो जाते। अरे मूर्ख बंदर सुन, मम भुज सागर बल जल पूरा, जहाँ बूढ़े बहुसुर नर सूरा। 20 पयोधि अगाध अपारा, कोस वीर जो पाई ही पारा। मेरी एक एक भुजा रूपी समुद्र बल रूपी जल से पूर्ण है, जिसमें बहुत से सूरवीर देवता और मनुष्य डूब चुके हैं। बता, कौन ऐसा सूरवीर है जो मेरी अथाह और अपार 20 समुद्रों का पार पा जाएगा? दिक्पालन में नीर भरावा, भुज सहज भुज सूजस। खल मोहि सुनावा, जो पै समर सुहट तब नाथा। पुनि पुनि कहसी दास गुण गाथा। अरे दुष्ट, मैंने दिक्पालों तक से जल भरवाया और तू एक राजा का मुझे सुयस सुनाता है। यदि तेरा मालिक, जिसकी गुण गाथा तू बार बार कह रहा है, संग्राम में लड़ने वाला योद्धा है, तो वसीठ पठवत कही काजा। रिपुसन प्रीति करत नहीं लाजा, हरि गिरि मथन निरखु मम बाहु। पुनि सठ कपि निज प्रभु ही सराहु। तो फिर वह दूत किस लिए भेजता है? शत्रु से प्रीति संधि करते उसे लाज नहीं आती? पहले कैलाश का मथन करने वाली मेरी भुजाओं को देख, फिर अरे मूर्ख बानर, अपने मालिक की सराहना करना। सूर कवन रावण सरिस, सुकर काटी जहि शीस। पुने अनल अति हरस बहु, बार साखी गौरी। सियावर रामचंद्र की जय। रावण के समान सूरवीर कौन है, जिसने अपने ही हाथों से सिर काट काट कर अत्यंत हर्ष के साथ बहुत बार उन्हें अग्नि में होम दिया। स्वयं गौरी
पति शिव जी इस बात के साक्षी हैं। जरत बिलो के जब ही कपाला, विधि के लिखे अंक निज भाला। नर के करे आपन बदबाजी, हंसे उजान विधि गिरा सांची। मस्तकों के जलते समय जब मैंने अपने ललाटों पर लिखे हुए विधाता के अक्षर देखे, तब मनुष्य के हाथ से अपनी मृत्यु होना बाझकर विधाता की बाड़ी लेखों को असत्य जानकर मैं हंसा। सो मन समुझी त्रास नहीं मोरे, लिखा बिरंची जरठ मति भोरे। आन वीर बल सठ ममा आगे, पुनि पुनि कह सिलाज पति त्यागे। उस बात को समझ का स्मरण करके भी मेरे मन में डर नहीं है, क्योंकि मैं समझता हूँ कि बूढ़े ब्रह्मा ने बुद्धि भ्रम से ऐसा लिख दिया है। अरे मूर्ख, तू लज्जा और मर्यादा छोड़कर मेरे आगे बार बार दूसरे की वीर का बल कहता है। कहा अंगद सज्जल जग माही, रावण तो ही समान को नाही। लाजवंत तब सहज स्वभाव, निज मुख निज गुण कहसिन काऊ। अंगद ने कहा, अरे रावण, तेरे समान लज्जावान जगत में कोई नहीं है। लज्जाशीलता तो तेरा सहज स्वभाव ही है। तू अपने मुंह से अपने गुण कभी नहीं कहता। सिर अरुशैल कथा चित रही, ताते बार बीस तय कही। सो भुज बल राखे उर घाली, जिते सहस बाहु बलि बाली। सिर काटने और कैलाश उठाने की कथा चित्त में चढ़ी हुई थी, इससे तूने उसे 20 बार कहा। भुजाओं के उस बल को तो तूने हृदय में ही टाल ही दिया, छिपा रखा है, जिससे तूने सहस्त्र बाहु बलि और बाली को जीता था। सुनुमति मंद देहि अब पूरा, काटे शीश की होई है सूरा। इंद्रजाल कहूँ कही अनबीरा, काटे निज कर सकल शरीरा। अरे मंद बुद्धि सुन, अब बस कर। सिर काटने से भी क्या कोई शूरवीर हो जाता है? इंद्रजाल रचने वाले को वीर नहीं कहा जाता, यद्यपि वह अपने ही हाथों अपना सारा शरीर काट डालता है। जरहि पतंग मोह बस भार, वहीं खर वृंद ते नहीं सूर कहाँ वहीं। समुझी देखो अति मंद, सियावर रामचंद्र की जय। अरे मंद बुद्धि, समझ कर देख, पतंगे मुंह बस आग में जल मरते हैं। गधों के झुंड बोझ लाद कर चलते हैं, पर इस कारण वे शूरवीर नहीं कहलाते। अब जनी बत बढ़ाओ वो खल कर ही, सुन मम वचन मान परिहर ही। 10 मुख मैन वह सिठी आय हूँ, अस बिचारी रघुवीर पठाय हूँ। अरे दुष्ट, अब बत बढ़ाव मत कर, मेरा वचन सुन और अभिमान त्याग दे। हे 10 मुख, मैं दूत की तरह संधि करने नहीं आया हूँ। श्री रघुवीर ने ऐसा विचार करके मुझे भेजा है। बार बार से कहीं कृपाला, नहीं गजारी जसु बधे श्रीकाला। मन महु समुझी बचन प्रभु केरे, सहु कठोर वचन सठ तेरे। कृपालु श्री राम जी बार बार ऐसा कहते हैं कि सियार के मारने से सिंह को यश नहीं मिलता। अरे मूर्ख, प्रभु के उन वचनों को मन में समझकर याद करके ही मैंने तेरे कठोर वचन सहे हैं। नाहित करि मुख भंजन तोरा, ले जाते उसी तही बर जोरा। जाने हूँ तब बल अधम सुरारी, सुने हरियाणी पर नारी। नहीं तो तेरे मुंह को तोड़कर मैं सीता जी को जबरदस्ती ले जाता। अरे अधम देवताओं के शत्रु, तेरा बल तो मैंने तभी जान लिया जब तू सूने में पराई स्त्री को हर चुरा लाया। तय निसी चरपति गर्भ बहुता, मैं रघुपति सेवक कर दूता। जौन राम अपमान ही डरहूँ, तू ही देखत हस कौतुक करहूँ। तू राक्षसों का राजा और बड़ा अभिमानी है, परंतु मैं तो श्री रघुनाथ जी के सेवक सुग्रीव का दूत, सेवक का भी सेवक हूँ। यदि मैं श्री राम जी के अपमान से न डरूं तो तेरे देखते ही देखते ऐसा तमाशा करूं कि तो ही पटकी महिषेन सहित चौपट करी तब गाँव। तब जुब
तिन्ह समेत सठ जनक सुतई ले जाऊं। सियावर रामचंद्र की जय। तुझे जमीन पर पटक कर तेरी सेना का संहार कर और तेरे गांव को चौपट कर नष्ट भ्रष्ट करके, अरे मूर्ख, तेरी युवती स्त्रियों सहित जानकी जी को ले जाऊं। सियावर रामचंद्र की जय। पवन सुत हनुमान की जय। उमापति महादेव की जय। जय जय श्री राधे। अब मैं अपनी बाड़ी को ही विश्राम देती हूँ। राधे।